इस तरह से बच्चों के साथ जबरदस्ती करना बंद करो, क्योंकि वह खुद ही अपनी सर्दी, खांसी, जुकाम से बहुत परेशान है। तो आइए हम आपको बताते हैं एक बेहतरीन नुस्खा जो आपके सर्दी, खांसी, जुकाम को मिनटों में दूर कर देगा। तो उसके लिए थोड़े से पिसे हुए तुलसी के पत्ते लें, उसमें 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद डालकर मिला लें और अपने बच्चों को सुबह शाम खिला दें। मात्र 5 दिनों के इस्तेमाल से सर्दी, खांसी और जुकाम जड़ से खत्म हो जाएगा और आपके बच्चे बहुत स्वस्थ हो जाएंगे। तो इस वीडियो को सभी माता पिता के साथ शेयर करें और हमें फॉलो भी कर लें।